गाइस जो हमारे पास एक्टिवा आ रखी है, ये एक्टिवा आप देख सकते हैं, इसकी क्लच में दिक्कत है। जैसे हम थ्रोटल देते हैं तो ये ज़्यादा वाइब्रेट करती है और आवाज़ भी बहुत अजीब तरीके से करती है। तो मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। आप क्लच में देख सकते हैं कैसी आवाज़ आ रही है। मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ तो ये देख सकते हैं, ये आप साउंड सुन सकते हैं। ये नॉर्मल साउंड है। जैसे ही हम थ्रोटल लेते हैं तो एक साउंड आएगा, ये सुन रहे हैं आप। ये बहुत इरीटेट करता है जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं। तो हम आपको खोल के दिखाते हैं इसमें क्या दिक्कत आती है और क्यों ये आवाज़ करता है। गाइस हम पूरा खोल चुके हैं। आप ये देख सकते हैं इसके रोलर वगैरह सारे सही थे। ये हमारे पूरा प्रॉपर काम कर रहे हैं। इसमें ये भी नहीं है कि ये घिसे विसे भी नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ इसमें प्रॉब्लम कहाँ आ रही है। ये आप देख सकते हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये यहाँ देखिए, ये पूरा घिस चुका है साइड से। ये देखने वाली बात है इसी में ही। वैसे तो हमें पूरा वो प्रॉपर सही लगा रहा है। इसका बुश का भी जो आउटर होता है ये भी प्रॉपर सही है। बट ये आप देखें यहाँ पे कितना ये पूरा अटक जाता है। ये रोलर देखें आप, मैं पेचकस लगा के दिखा रहा हूँ आपको पिन पेचकस से। ये देखिए यहाँ पे इस एंगल पे आके ये रुक रहा है। ये रोलर यहाँ दिक्कत दे जाते हैं। हम जैसे थ्रोटल लेते हैं तो ये रोलर पूरा खुलने नहीं दे रहा। ये ऐसे ही सारी जगह पे आ चुके हैं, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। तो इसके लिए हमें पूरा ये चेंज करना पड़ेगा। तो हम जेन्युइन ये ले आए हैं। तो इसमें आपको दिखाता हूँ मैं। ये पूरा प्लेन होता है, यहाँ से पूरा प्लेन है। यहाँ रूलर चलते हैं तो वो यहाँ पे सर्कल सर्कल हो के वो पूरा यहाँ पे हो जाता है। देखा आप, यहाँ देखा, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, कोई इशू नहीं आ रहा मेरे को। तो अगर मैं इसी के पुराने वाले पे कर रहा हूँ तो आप देखें यहाँ पे कितना प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ पे पेचकस आके रुक रहा है बीच में, आप ये कट देख सकते हैं। तो हम ये चेंज करने वाले हैं, फिर आपको बताते हैं। रूलर हमारे सही हैं, रूलर हम वही डाल रहे हैं कि रूलर में कोई इशू नहीं आ रखा। अगर आया होता तो यहाँ पे ये स्लाइड से बन जाते छोटे छोटे। ये इन्होंने पहले भी चेंज कराए थे बट इनके प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, किसी ने रूलर चेंज कर दिए। तो हम इसके अब रूलर डाल रहे हैं। रूलर में कुछ ऐसा नहीं होता कि अपोजिट डालने कुछ भी डालने, वेट होता है, ये कैसे भी डाल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लोग कहते हैं कि इधर उधर डालने होते हैं। तो अब देखें आप, ये हमारा फिट हो चुका है। बस हम इसको लगाने वाले हैं। हम देखिए अब, पहले हम इसी के साथ बेल्ट लगा लेंगे, क्योंकि अगर हम बाद में लगाते हैं तो फिर ये पुली छोटी हो जाती है। इसलिए हमें पहले ही बेल्ट लगा लेनी चाहिए फ्राई व्हील के साथ ही। तो ये फ्राई व्हील भी हम लगा देते हैं इसके ऊपर। ग्रुप होते हैं, बहुत इजी होता है इसमें। ये ओल्ड मॉडल है, इसमें यहाँ पे 17 नंबर का नट दे रखा है। बट जैसे जैसे मॉडल चेंज होते रहते हैं, ये सबसे बेस्ट मॉडल है, जैपनीज़ मॉडल है, सबसे पहले यही आया था। इसमें अच्छे खासा पिकअप भी बहुत अच्छा है। तो हम अब पूरा पैक कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या है क्या नहीं। पुली वगैरह वैसे नॉर्मली फिट हो जाती है ये।
गाइस अब देख सकते हैं आप, हमने पूरी फिटिंग कर ली है। मैं आपको ऐसे ही चला कर दिखाता हूँ, बट ये आप ना ही करें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि ये रिस्क का काम होता है और बहुत बेंटेक्स बहुत तेज़ से मारता है। मैं आपको यहाँ पे पुली भी दिखाता हूँ कैसे चलती है, और आप हमारी साउंड देखना कि साउंड कैसी थी और पिकअप में कितना वो आता है। फिट करने के बाद भी मैं आपको साउंड सुनाऊँगा, बट ये अभी देख सकते हैं आप। सेल्फ मरवा के दिखाता हूँ मैं आपको। ये आप देख सकते हैं कितनी साउंडलेस गाड़ी हो गई है, और जब पहले थी तो हल्का सा हम थ्रोटल लेते हैं तो पुली देखना कैसे चेंज होती है। एक्सीलेटर है ना गाइस, ये आप देख सकते हैं जैसे कि पुली है ये कितनी आगे वाली कितनी छोटी सी है और पीछे वाली कितनी बड़ी है। जैसे हम थ्रोटल लेंगे वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, मैं पेचकस लगा के फिर दिखाता हूँ। मारो, थोड़ा एक्सीलेटर पकड़ के रखो। गाइस आप देख सकते हैं नॉर्मल आइडल पे गाड़ी चल रही है अभी। हम थोड़ा सा एक्सीलेटर देते हैं तो देखना अभी पीछे की पुली छोटी हो जाएगी और आगे की पुली बड़ी हो जाएगी। ये ऑटोमेटिक क्लच का कमाल देखो। ये आप देख सकते हैं हमारा पिछला टायर घूमना चालू हो गया, तो आगे की पुली जूम करियो। आगे की पुली देखें आप कितनी बड़ी हो रही है और पीछे की पुली कितनी छोटी होती जा रही है। इधर से दिखा। गाइस अब आप देख सकते हैं हमने सारी पैक कर ली है, और अब हम आपको साउंड सुनाते हैं। इस गाड़ी का जो ठन थी वो खम हो चुकी है सारी। अब सेल्फ मार के दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं आप, नॉर्मल साउंड है, अब कोई आवाज़ नहीं है इसकी। तो पहले आ रही थी खड़गड़ की, गाड़ी पूरी वैसे प्रॉपर उठ रही है जैसे उठनी चाहिए, कोई आवाज़ नहीं है। तो बस आज की वीडियो में यही था। लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें, जितना हो सके शेयर भी करें, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम आती है ऐसे से।